पास राइडर आई हुई है। इसमें दोस्तों एक दिक्कत आया है कि इसमें मिसिंग कर रहा था गाड़ी। 40-50 के जैसे ही स्पीड भगाते हैं गाड़ी को तो गाड़ी मिसिंग करने लगता है। ऐसा लगता है कि पेट्रोल ख़त्म हो गया है। तो इसको मल्टीमीटर से चेक किए हैं तो इसमें पता चला है कि इसका बैटरी का प्रॉब्लम बता रहा है, बैटरी डिस्चार्ज बता रहा है। लेकिन बैटरी को नया लगा कर भी देखे हैं तो इसमें दिक्कत ये आ रहा था दोस्तों कि बैटरी का डिस्चार्ज अभी बता रहा था, लेकिन बाद में चेक किया इसका वायरिंग को तो फॉल्ट यहाँ पर मिला हम लोग को। देख सकते हो एक ही इस तरह से पड़ा था, जैसे गाड़ी चलता था तो यहाँ से कट गए हैं। देख सकते हो यहाँ पर जो बैटरी का वायर है, मेन वायर, यहाँ देख सकते हो दोस्तों कट गए हैं, छिल चुका है। इसी से बैटरी डिस्चार्ज बता रहा था और गाड़ी मिसिंग भी कर रहा था। ये यहाँ पर रहता है, ये पता नहीं कैसे यहाँ पर आ गया है। यहाँ पर रहता है दोस्तों इस तरह से, ऐसे निकल कर बाहर आ गया था इस तरह से। इसके वजह से वायर कट गया है और मिसिंग करता गाड़ी। तो ये सब दिक्कत आता है दोस्तों। इसको वायरिंग को पहले टेप मारेंगे, इसको काट के उसके बाद इसको पैक करके चला कर देखते हैं। बैटरी नया है लेकिन डिस्चार्ज है, इसी की वजह से हो रहा था। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।